तो ये है हमारा कीबोर्ड। सो लेट्स डू द अनबॉक्सिंग। अगर हम इसकी पैकिंग की बात करें तो आपको कुछ इस तरह के बॉक्स में मिलेगा। सो लेट्स टेक इट आउट। इसका जो कीबोर्ड का जो बॉक्स है वो आपको रेड एंड ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में मिलता है। अगर हम इसके फ्रंट में बात करें तो इसमें ज़्यादा स्पेसिफिकेशन मेंशन नहीं की गई है। अगर हम पीछे देखें तो आपको इसकी सभी स्पेसिफिकेशन मिल जाएंगी। लाइक इट इज़ बिल्ट ऑफ एल्यूमिनियम। इसमें आपको 7 डिफरेंट एलईडी कलर्स लाइट मिल जाती हैं, फ्लोटिंग कीज एटसेट्रा। इट गिव्स वेरी प्रीमियम लुक अराउंड जस्ट 1000 रुपीज़। अगर हम इसके मॉडल नंबर की बात करें तो इसका जो मॉडल नंबर है रेडगेयर ब्लेज MT01S। अगर आप इसकी स्पेसिफिकेशन पढ़ना चाहें तो आप पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। So let's have a look on our keyboard। तो ये जो आपका कीबोर्ड है आपको कुछ इस तरह पैक्ड हुआ मिलेगा। साथ ही आपको इसके साथ एक रेडगेयर का स्टिकर मिलता है। सो लेट्स टेक आउट आवर कीबोर्ड आउट ऑफ दिस पैकिंग। अगर मैं इसके डिज़ाइन के बारे में बात करूं तो इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा है। इट गिव्स वेरी प्रीमियम लुक। अगर बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये इसमें एल्युमिनियम का यूज़ किया गया है। इसका जो फ्रेम है ये एल्युमिनियम का है और जो कीज़ है उनमें प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। इसमें आपको राइट साइड कॉर्नर पर 3 कोन्स मिलते हैं फॉर नंबर लॉक, कैप्स लॉक एंड विंडो लॉक। अगर इसकी केबल की बात करें तो इसमें आपको ब्रेडेड केबल मिलती है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। ये आसानी से टूटती कटती नहीं है। अगर इसकी लेंथ के बारे में बात करें तो ये भी काफ़ी लंबी दी गई है। इसमें आपको कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। अगर हम साइड से देखें तो इसमें आपको फ्लोटिंग कीज़ देखने को मिलती हैं। इसमें आपको टाइपिंग के दौरान कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। आपको टाइपिंग करते हुए काफ़ी अच्छा फील आएगा। अकॉर्डिंग टू मी इट इज़ वेरी गुड कीबोर्ड अराउंड 1000 रुपीज़। अगर हम पीछे की बात करें तो आपको बैक साइड में कुछ ये 2 हुक्स मिलते हैं ताकि आप नीचे से आप इसे इरेज कर सकें। सो नाउ लेट्स यूज़ इट इन कंप्यूटर। तो इसमें आपको 7 एलईडी कलर्स लाइट मिलती हैं। आप इसमें स्क्रीन लॉक प्रेस कर लाइट्स चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसमें आपको ऑटो ब्रीथिंग का ऑप्शन भी मिलता है जिससे कि जो आपकी लाइट है ऑटोमेटिक चेंज होती रहेंगी। ऑटो ब्रीथिंग ऑन करने के लिए आपको फंक्शन की प्लस स्क्रीन लॉक प्रेस करना होगा जिससे कि आपका ये जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा। इसमें आपको लाइट्स की ब्राइटनेस डिक्रीज और इंक्रीज करने का भी ऑप्शन मिलता है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे जो एरो हैं इसके ऊपर जस्ट ये कीज दी गई हुई हैं, पेज अप और इसके नीचे पेज डाउन। तो ब्राइटनेस इंक्रीज करने के लिए आपको फंक्शन की प्लस पेज अप प्रेस करना होगा और डिक्रीज करने के लिए फंक्शन की प्लस पेज डाउन प्रेस करना होगा। मुझे जो इसमें सबसे अच्छा लगा वो ब्लू और रेड लगा। सो यू गाइस टेल मी इन कमेंट सेक्शन विच कलर यू लाइक द मोस्ट। I hope you like this video. If you yes, please subscribe to our channel and hit the bell icon also. Thank you.